ਹਾਲੇ ਠੀਕ ਹੋ ਖੈਰਤ ਨਾਲ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਅਖਮਾਰ ਤੁਸਰ ਦੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਐਮ ਸਾ ਦੇ ਕਹਿ ਜਾਣਦੇ ਅਸਾਂ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਰਾਤ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਬਲਾ ਟਾਈਮ ਦੇਖ ਕੇ ਠੰਡ ਹੈ ਮੈਂ ਸੁੱਤਾ ਰਿਹਾ ਸੁੱਤਾ ਬਿਆਮ ਦੇ ਆਰਫ ਆਵਾਜ਼ੀ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਕਿ ਮੈਚ ਲਗਾ ਪਿਆ ਤੇ ਦਿਲ ਕਹਿਣਾ ਕਰੇਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਤ ਅਸਾਂ ਇਥੋਂ ਗੰਦੇ ਥੀ ਦੇ ਹਰੇ ਸੇ ਸਾਕੂ ਨਾ ਧੂਣਾ ਪੱਟਿਆ ਜਿਵੇਂ ਆ ਜਨਾ ਸਾਵਲ ਇਵੇਂ ਸਾਡਾ ਧੂਣਾ ਪੱਟੇ ਅਸਾਂ ਬਾਹਰ ਥੀ ਕੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਹੀ ਦੇ ਇੱਕ ਜਿਵੇਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦੇ ਹੁਣ ਸ਼ਾਮ ਨਾਲ ਆਏ ਸੇ ਤੇ ਇਸਾਂ ਜਿਹੜਾ ਟੀਮਾਂ ਦਾ ਕੁਆਟਰ ਫਾਈਨਲ ਹੈ ਚਲੋ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਗਿਆ ਤੇ ਚਲੋ ਹਿੰਨੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੇ ਨਾ ਇਹ ਅੱਗੇ ਤੇ ਵਜਨ ਸਾਰੇ ਘਰ ਪਿੱਛੇ ਤੇ ਨਾ ਵਜਨ ਤੇ ਇਹਨੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਜਾ ਕਿ ਇਹਨੇ ਨੇ ਕੀ ਅੱਜ ਦਾ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਹੈ ਕੀ ਸੁਰਤ ਹਾਲ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਚਾਚਾ ਹਾਏ ਹਾਏ ਚਾਚਾ ਓ ਹੋ ਚਾਚਾ ਕਪਤਾਨ ਇਹਨੇ ਕੋ ਮੈਂ ਇੱਥਾ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਲੜਾਂ ਮੈਂ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੜਾਂ ਮੈਂ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਾਂ ਪੁੱਛ ਦੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਚ ਖੇਡ ਸਨ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਪਲੇਅਰ ਬੈਟਿੰਗ ਕਰੇ ਸੀ ਕਿਹੜਾ ਬੋਲਿੰਗ ਕਰੇ ਸੀ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਕਿਤਨੇ ਛੱਕੇ ਮਰੇ ਸੀ ਜਿੱਤਣ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਕੋ ਦੱਸ ਦੇ ਨੂੰ ਅਗਰ ਉਹ ਬੰਦਾ ਨਾ ਛੱਕੇ ਮਰੇ ਸੀ ਤੇ ਗਰਮ ਗਰਮ ਅੰਡੇ ਸਭ ਆ ਜੂ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਨਹੀਂ ਖਾਦੇ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਵਾਲੇਕਮ ਸਲਾਮ ਚਾਲ ਅਸੀਂ ਉੱਚਾ ਬੋਲ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੈਰ ਮੁਬਾਰਕ ਕੁਆਟਰ ਫਾਈਨਲ ਦਾ ਉੱਚਾ ਉੱਚਾ ਠੀਕ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਇੱਥਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਚ ਤੁਸੀਂ ਖੇਡ ਰਹੇ ਕੁਆਟਰ ਫਾਈਨਲ ਹੁਣ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਘਰ ਬਾਕਾ ਪੱਟੀ ਬੰਦੇ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਉੱਚਾ ਬੋਲ ਓ ਨੋ ਸਾਰੇ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਦੁਆਏ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਬਦੀਲ ਸਾਰੇ ਗਰਾਊਂਡ ਦੀ ਸਾਰੀ ਆਵਾਮ ਦੀ ਸਾਰੀ ਆਵਾਮ ਦੀ ਗਰਾਊਂਡ ਦੀ ਦੁਆਏ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੱਜੇ ਤੋਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਟਾਸ ਜਿੱਤ ਵੇ ਪਹਿਲੇ ਬੈਟਿੰਗ ਕਰੇ ਸੋ ਬੋਲਿੰਗ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਉੱਚਾ ਬੋਲ ਵੇ ਬੋਲਿੰਗ ਕਰੇ ਸੋ ਜਾਂ ਬੈਲ ਕਰ ਬੋਲਿੰਗ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ ਸੀ ਬੋਲਿੰਗ ਕਰਦੇ ਅਗਲੀ ਟੀਮ ਕਿੰਨਾ ਸਕੋਰ ਰੋਕਣਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ 80 ਤੇ ਰੋਕ ਆਇਓ ਕਿ ਮਾ ਸਕੋਰ ਜ਼ਿਆ ਇਕਵਾਨ ਬੜੇ ਸੀ ਸਾਡਾ ਹੀ ਵਾਸਤੇ ਬਾਹਰ ਦੀ ਗਏ ਸੀ ਬਹੁਤ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਵਾਲੇਕਮ ਸਲਾਮ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਮਰਕਾ ਠੀਕ ਹੋ ਖੈਰਤ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਸਰਦੀ ਲੱਗਣ ਲੱਗੀ ਇਤਨਾ ਪਾਸਾ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿਹ ਕਾਰ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਕੀ ਤਰੇ ਕੇ ਅਲਾ ਦੇ ਸਾਰੇ ਅੱਜ ਮੌਸਮ ਸਹੀ ਹੈ ਸਹੀ ਹੈ ਇਵੇਂ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਬੰਦਾ ਕੇ ਮੈਂ ਟਾਸ ਜੇ ਤੇ ਫੀਲਡਿੰਗ ਕਰੇ ਸਾ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਹੀ ਵੈਸੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਹੋਆ ਕਿ ਅਸਾਂ ਹੀ ਪਹਿਲੇ ਫੀਲਡਿੰਗ ਕਰੂ ਲੇਕਿਨ ਚਲੋ ਜਿਵੇਂ ਨਸੀਬ ਹੋ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਤੂੰ ਹੀ ਰਾਲ ਤੇ ਫੀਲਡਿੰਗ ਕਰੋ ਅਸਾਂ ਬੈਠੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਹਵੇਂ ਮਾਤਸ ਪੁੱਛ ਨਾ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਬੋਲਿੰਗ ਕਰੇ ਸੋ ਕਿੰਨਾ ਸਕੋਰ ਦੇ ਟੀਮ ਕਰੇ ਸੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਰੇ ਕਿ ਬੈਟਿੰਗ ਅੱਛੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਨੀ ਵੀ ਹੈ ਜਮਾਲ ਬੰਬਰਾ ਵੀ ਹੈ ਜਮੀਲ ਭੱਟੀ ਵੀ ਹੈ ਬਖਤ ਅਲੀ ਵੀ ਹੈ ਉਮਰ ਮਲਿਕ ਹੈ ਬੈਟਿੰਗ ਵੀ ਅੱਛੀ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਗਰ ਅਸ ਆਪਣੀ 70 80 ਤੋਂ 80 ਪਲੱਸ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੇਸ ਕਰ ਰਹੇ ਠੀਕ ਹੈ ਬੈਸਟ ਆਫ ਲੱਕ ਤੁਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੁਆਲੀਫਾਈ ਕਰੋ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਦੋਸਤੋ ਉਹਨਾਂ ਕੈਪਟਨ ਸਪੋਰਟਸਮੈਨ ਦਾ ਆਪ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਚ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣਾ ਐਂਡ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਟੀਮ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਦੇ ਪੁੱਜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੀ ਫੀਲ ਸਾਰੀ ਦੁਆਏ ਕੋਈ ਟੀਮ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਦੇ ਪੁੱਜੀ ਕੌਣ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਰਹੇ ਇੱਕ ਕੈਚ ਕੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਜਾਏ ਇਹ 350 ਕੰਪੀਟੀਟਰ ਕੰਪੀਟੀਟਰ ਕਮੈਂਟਰੀ ਕਰਨ ਜਿਹੜਾ ਆਦੇ ਨਾ ਸਪੀਕਰ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਜੈ ਜੈ ਰਮੀਜ਼ ਰਾਜਾ ਚੌਲਿਸਤਾਨ ਦਾ ਰਮੀਜ਼ ਰਾਜਾ ਆਪਾਂ ਹਿੰਦੂ ਨੂੰ ਬੋਲਦਾ ਕਿ ਟੀਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹਨ ਪਹਿਲੇ ਖੇਡਣ ਵਾਲੀ ਟੀਮ ਜਿੱਤਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਬੈਟਿੰਗ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਜਾਂ ਪਹਿਲੇ ਬੈਟਿੰਗ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਦੋਹੀਂ ਆ ਕੇ ਅਸਾਂ ਪਹਿਲੇ ਬੋਲਿੰਗ ਕਰੇ ਸੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੁਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਖੇਡਣ ਵਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਦੋਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਛੱਡੋ ਤਾਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ ਅੱਗੇ ਹਾਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂ ਇਹ ਕਿਆ ਦੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਚੌਥਾ ਹਾਲ ਸੀ ਇਹ ਨਵੇਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਬੈਟਿੰਗ ਕਰੇ ਸੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਬੰਦੇ ਬਾਅਦ ਬੈਟਿੰਗ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਪਹਿਲੇ ਬੈਟਿੰਗ ਕਰੇ ਸੀ ਉਹਦੇ ਚਾਂਸ ਘੱਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਬਾਅਦ ਬੈਟਿੰਗ ਕਰੇ ਉਹਦੇ ਚਾਂਸ ਘੱਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਅਦ ਵਾਲੀ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਖੇਡਦੀ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿੱਤਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਤ ਤੋਂ ਪੂਰੇ ਅਸਲ ਪਹਿਲੇ ਖੇਡਿਆ ਸੀ ਜਿੱਤੇ ਕਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਛੱਕੇ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਬਜ਼ੀ ਵਾਲਾ ਪੂਰਾ ਤਾਰਫ ਛੱਕੇ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਚੌਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਆਮ ਚੌਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਤੇ ਗੁਲਸ਼ਨ ਫਰੀਦ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਆਰਫ ਅਬਾਸੀ ਖਾਨ ਆਪਣਾ ਜਿਗਰ ਆਪਣਾ ਦੋਸਤ ਬੜੇ ਛੱਕੇ ਮਾਰੀ ਯਾਰ ਸਵੇਰੇ ਮੈਂ ਇਨਾਮ ਮੈਂ ਜਾਣਦੀ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਆ ਮੈਂ ਕੋਈ ਵਾਦਾ ਮੈਂ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਕੀ ਨਾ ਤੇ ਵਾਰੀ ਆਦੀ ਮੇਰੀ 6 ਨੰਬਰ ਦੇ ਬੈਟਿੰਗ ਨਾਲ ਮੈਕਸ ਵਾਲ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੇ ਇਹ ਪੁੱਛ ਕੇ ਸਕੋਰ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆ ਮੈਚ ਕੀ ਮੈਚ
लेकिन 70 हो सकोर तो वाला तक असा कोई महसूस से जो असा इजी मैच वो तो होम ग्राउंड आज के जो हमारे होम ग्राउंड तो है लेकिन असा इथा करे तकरीबन कोई 90 80 85 90 रूटीन के मुताबिक असा आराम न मरे देखो इतना जी हां बिल्कुल अच्छा ना लंबी बैटिंग है 6 7 तक असा बैटिंग है सारे टुल्ला रन सारे मारा लास्ट ओवर इनसे गुजारिश है कि दूसरा मैच है और क्वार्टर फाइनल को देख के जाएं आई एम्पायर को बैटिंग करना है बॉडी लाइन के पास बॉलर ये है जा मुजम्मल लाल साहब जो के खूबसूरत इवेंट कराने पर मैं इनको पहले मुबारकबाद पेश करता हूँ और इनसे ये जानूंगा कि आपने पहले तो आपको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आपने खूबसूरत और चोलिस्तान की इस धरती पर बेहतरीन टूर्नामेंट करवा रहे हैं। मैं आपसे ये पूछूंगा कि आज के मुकाबले में पहला जो मैच हुआ है पहली इनिंग हुई वो 315 की पहली बात तो ये है कि हमें टारगेट जो पता नहीं वो भी आप बता देंगे उनके साथ साथ आप ये भी बताएंगे 125 पी फिरोजा या तशरीफ बुलाए दूसरी इनिंग्स वो खेलेंगे क्या कितना टारगेट है और चेस कर पाएगा 125 या नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 45 का टारगेट है 315 वालों का। उनकी बैटिंग अच्छी है पहले ओपनिंग जोड़ी जो है अगर उनको कंट्रोल कर लेते हैं तो शायद ये 215 वाला मैच जीत सकते हैं। तो हमारी यही कोशिश होती है कि चोलिस्तान में ऐसे ही मेले सजते रहे ताकि खेल जो हमारे प्लेयर हैं खेल के खेल से आगे आए जो आया है यहाँ पर मैच देख रहे हैं उनका भी हम शुक्र अदा करते हैं खासकर आप लोगों का भी जो इतनी सर्दी में आते हैं मेहरबानी आप लोग मेहरबानी हमारे प्यारे एमबी भाई जो यूट्यूब चैनल है उनका उनको भी फॉलो करें उनको भी फॉलो करें वो भी इस सर्दी में यहाँ आए हुए हैं उनको भी हम खुश आमदीद कहते हैं। इंशाल्लाह हर साल ऐसे ही हम इवेंट कराते रहेंगे। अब जो सोचा है तकरीबन पांचवे छठे महीने में आएंगे ताकि सर्दी नहीं होगी गर्मी होगी तो इस बार जो टूर्नामेंट होगा वो हमारा मोटरसाइकिल का इनाम होगा और पूरी तहसील ओपन होगी। अच्छा भाई आप ये बताएं शाकिर ने क्रिकेट को कि कब तक ये टूर्नामेंट का फाइनल हो पाएगा और कौन कौन मेहमान अब किस किस मेहमान को यह दावत देंगे चीफ गेस्ट इस टूर्नामेंट का फाइनल का कौन होगा। तकरीबन मंगल या बुध को ये फाइनल हो जाएगा तो मेहमान तो काफी हैं खुशहाल खान कुलार साहब भी हैं चौधरी जहांगीर साहब भी हैं और मैडम गजाला साहब भी हैं लेकिन कोशिश करेंगे कुलार साहब आए जहांगीर रशीद साहब आए तीनों को इन्वाइट करेंगे इंशाल्लाह तीनों आएंगे। बहुत मेहरबानी बहुत मेहरबानी ये थे या मुजम्मल इस टूर्नामेंट के ओनर आप इनको सुन रहे थे इंटरव्यू दे रहे थे इनके मैच में मेहमान खसूसी होंगे पाकिस्तान तरीके इंसाफ के हल्का 57 के उम्मीदवार उम्मीदवार जो के चौधरी जादेव रशीद साहब मोहतरमा गजाला जमीन साहब वो भी तशरीफ लाएंगे जुमरात को इस टूर्नामेंट मेरे साथ हैं महर गुलाम रसूल गमना चोलिस्तान के सीनियर कमेंटेटर हैं और आज का जो मुकाबला है पहला मुकाबला 315 और 125 फिरोजा के दरमियान ये मुकाबला चल रहा है। पहले बैटिंग करते हुए मुकर्रा 6 ओवर में 315 ने 46 रन का टारगेट दिया है और इस वक्त जो बैटिंग कर रहा है वो फिरोजा है। मैं जानूंगा गुलाम रसूल से कि क्या ये मैच जीत पाएगा फिरोजा महर गुलाम रसूल साहब। Yes,
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी अब्दुल मजीद अंजुम साहब, ये क्रिकेट है और इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। बाकी जिस तरह की बॉलिंग लाइन है और खासकर सामल जिस तरह के गुगली बॉल करवा रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि अगर इस तरह अगर बाकी टीम भी साथ दे और फील्ड में भी अगर अपनी बैटिंग लाइन का साथ दे और ये भी कैच आउट हो सकते हैं और भी विकेट गिर गए और इसी विकेट पर मैच था। अब ये मैच मैं समझता हूँ ये दिलचस्प मैच बन सकता है क्योंकि उनकी जो अहम विकेट थी वो गिर चुकी है और 6 ओवर में 40 रन का अच्छा टारगेट है क्योंकि पहले उनकी 2-3 विकेट गिर चुकी है। सावल ने पिछले ओवर में भी कमाल की गेंदबाजी की। अगर इसी तसलसल को कायम रखेंगे तो ये मैच जीत सकता है 315, उनके लिए मुश्किल नहीं है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये थे गुलाम रसूल महार चोलिस्तान की दबंग आवाज। क्या हाल है, ठीक हो, खैरत नाल? मुबारक हो क्वार्टर फाइनल ली धूना पटिया हो सेमीफाइनल अगली बॉल के अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, ठीक हो? मैच देखना वे सर्दी जीती पिए केरी टीम जीती पिए 315 ने सपोर्टर है वे सावल को जीत दे एक गोदा बड़ी बॉलिंग करना पे साकू बार कटे की कर रही तू। वेल डन यार, वेल डन, बहुत जबरदस्त तुसा बॉलिंग करने पे वे साला सफाया किते वे इन्हें कोई करने इन्हें ना भी सफाया करने फाइनल है किवे पाला किवे लगे लगदे बैटिंग साइड जित वैसे क्योंकि 46 स्कोर कोई ज्यादा कहनी छक्के लगदे वे हां छक्का होने एक लगे देख तेरे सामने लगे क्या हाल है ठीक हो खैरत ना नैब कप्तान किवे तो किवे लगदा वे मैच किवे वेंदा वे आराम तुम्हारी कैसी टीम है? अदा कहे को सपोर्ट करना है बैठो कैसी टीम जितनी चाहिए फिरोजा जितनी चाहिए जी अंजुम साहब 12 बाले मार गए सारे फिरोजा ने सपोर्टर हैं 15 लाख के अच्छा अच्छा पूरे सड़क पे बैठे ना उन्होंने पूछा मैं मुश्किल कहनी यार बन सकते स्कोर सुना क्या कौन जिद्दा पे बैटिंग साइड यार हुण छक्का लगे थोड़ी देर पहले एक छक्का लगे हां तकरीबन कोई 10 बाले ते चाहिए 17 अच्छा हुण वाला बाल थी भी क्या थी सही तो दस जल्दी दस छक्का लग से दिखा अच्छा देख कौन है बंदा तो अलग से लकी है क्या नहीं यार ऐसा मारे बंदे ऐसे करना ऐसा कुछ ऐसा टीम वाले आधी टीम वाले फेवरेट है तो भाई गैर टीम आई कड़ी इन्हें दवासे फेवरेट है ठीक है दाग है ना तो यार ना रहने पे ना इंतजाम फॉलो है मैं जीत तो नहीं पाया बन जाने पे ही क्या नहीं क्या नहीं थी जीत तो बनियों को जश्न ना इलाम है तो अगर थोड़ा जहला गुला थी देखे ना इसे ना अदाई थे ही कार के नहीं ना बनी हल्ला गुला करे सन मैच जीते हाँ बोला ठीक है चौके रह गए अदा सकोर चौके पे ना 11 बचे बन बाला नौ दा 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 बाले दे 12 ना जित वैसे बैटिंग से टेंशन लगे ना बोलेंगे तो जित वैसे टेंशन लगे कौन हुई कौन असा तो YouTube ते वीडियो भेजनी है यार असा बने देखनु कोई लाइक करवा दे वजन एमबी दे गल पर मेरे ख्याल में 11 या 12 रन की तो इमरान एक बार फिर आए और सामना करेंगे बैट्समैन फिरोजा चल यार वेरी गुड शॉट गेंद को दौड़ते हुए और फील्डर गेंद के सामने फील्ड कर रहे हैं और 9-10 टीम बहुत ही ज्यादा खुश है इस वक्त टीम का लगता है मोरल बुलंद है यहाँ अगला मैच पता नहीं इनका किन के साथ है चौलिस
स्कोर बोर्ड के बगोल 7 रन की दूरी पर। हाँ गोदा क्या लग दे बैटिंग सेट जीत वे टेंशन नहीं मैच आखिरी ओवर वैसी यार भामे आखिरी है जवनिया ते भामे आखिरी बाल तक मने बैटिंग से हट जिद्दी पिया टेंशन ना गन मैं नल मिठाई लावे ओए ही गन तो छक्का लगदा पियो बस खत्म। हां ही ते छक्का लगदा पे हां मैं ना चौका लगदा पे बिल्कुल जीत के करी चले बस पूछा नहीं लगी भाई ना बाल भाई। हां तू क्या करानी मैं मैच खेलना है बोला इथा क्या करना खेलना यार ओ यार बैट्समैन गए बैटिंग साइड ने तो इंटरव्यू की थी बॉलिंग साइड ने किनसे कहना लड़ पर बॉलिंग वाले नाल हो नहीं करना यार टूर्नामेंट कमेटी बहुत अच्छा इंतजाम की खड़ी है मैं तो ना अगली बारी ना लाइव चलावा मैं पेज ते मैं फोन कीते मैं के रे यार मैच रिका 125 जीत चुका है अस्सलामुअलैकुम भाई क्या हाल है ठीक हो खैरियत नाल जेड़े ले स्कोर थोड़े विकटां ढह गयां 5-3 to 4 विकटां कट्ठां ढह गयां तू बैटिंग दे गया कि में लगदा पया के अगर आउट ना थियो से आप कार के सु प्रेशर की देवे के ना हां मैं अगर मैं खड़ा रह गया मेरे को पता ही मैं स्कोर है चेस करे सामने इमे तो को आप तो एतमाद है बैटिंग विकेट है बोलेंगे ना बैटिंग विकेट हो मैं आज बैटिंग चली गई ना था इतना स्कोर इजी है इमे तू हां भाई जा जा सा को इंशाल्लाह जरा ना एतमाद आ के 44 स्कोर है वैसे सारे बैट्समैन थोड़ा जा जल्दबाजी कर दी ने प्रेशर दे गया ने लूट ओवर का स्कोर या पर उन्होंने भी अच्छी बॉलिंग करी है आज तक हुई अच्छी बैटिंग थी इंशाल्लाह सा ठीक है वेल डन बेस्ट ऑफ लक बैटिंग करना है अंपायर दी खड़ा तू अंपायर मैं बिना ना मैच क्यों काम टीम जीती खड़ी है ना तो ए टीम और दी सेमीफाइनल पहुंच चुकी है तो इंशाल्लाह सवेरे मेरे ख्याल सेमीफाइनल थी से आज सवेरे थी से इन्होंने को सा हराया से जो जान छूट से आज वाला आ गए वापस तो अरे सिर ने 117 चेज किता ने अच्छा हूं तो बाद असाई ने को अगले जड़े हराया से संग से बाहर वेसन जान छूट से वाला सारे सिर पे सवार देना इवें किवें जान छूट से एंट्री क्या नहीं भरी खड़े क्या असल भेजा से वापस फिरोजन दी बुलाए फिरोजा मन वाला वाला नहीं था ने ना ए मुजम्मल बे आ चांस रीते आगे भा जाओ आके टूर्नामेंट शान है वे आके इन 44 साल खेला जा आप असल तुम्हारी दिल नाल सपोर्ट करे ने भाई ना टूर्नामेंट दी बेस्ट टीम है फाइनल मैच पूछो ओ यार अस्सलाम वालेकुम सलाम क्या हाल है ठीक हो अल्लाह का शुक्र है अपने हाथ अच्छा तू हार गए वे मेरे को लगदा है जी जी माशाल्लाह सार ते असल तुम्हारी सपोर्ट बहु कीती है क्योंकि तुसा सा को हराया सारी ख्वाहिश ही तुसा सेमीफाइनल फाइनल पे पुजो लेकिन स्कोर बहुत घट की थे फाइट अच्छी की थे स्कोर घट है स्कोर घटा अच्छा जाना है के आखिरी ओवर से मात आ गई बाकी 4 ओवर सर अच्छी स्पेल गेम जी 21 रन इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम बहुत बेस्ट ऑफ लक इंशाल्लाह तुसा जीत सो मैच अगी ते भी सारी दुआ है तुसा बारे बाकी मैच पे नहीं क्या थी तुसे वारती गयो भाई बाहर काट दे वाला दी बाहर थी के वे यार तुसा ही ऐसे एक जीते तो एक जीते तुसा एक क्वार्टर फाइनल हार के वे अच्छा असा को हरा दी ते वे असा पहले बाहर थी गया हां बॉलर एक बार फिर दौड़े बॉलर एक बार फिर दौड़े अंपायर को क्रॉस किया एम बीमार चोलिस्तानी जिनका बहुत बड़ा चैनल है मैं इनसे ये भी पूछूंगा कि आप वो अंदाज हमें बताएं कि आप कैसे कहते हैं मैं हूँ एमबी चोलिस्तानी आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एमबी चोलिस्तानी अस्सलाम वालेकुम मर का क्या लिखी है भाई जी वे कमेंट्री की मैं दादा डांग जावा अभी यारी में होती है यार टेंशन ना गन
इकबाल एक बार फिर तेज हुए और सामना करेंगे अरफान। जाना होगा एक बहुत बड़ा झटका, बहुत बड़ा झटका अरफान आउट होकर पवेलियन में वापस जाने पर मजबूर। और इस खिलाड़ी और इस खिलाड़ी पर बहुत ही ज्यादा देर बेहस रही, इस ग्राउंड में बिलाखिर उस खिलाड़ी को जाना होगा और विकेट हासिल करने में कामयाबी हासिल की। इकबाल गिल ने चलता किया, हल्का सा एज निकला, कीपर के पास कैच गया, इकबाल गिल ने चलता किया मोहम्मद इरफान भट्टी को।